अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। आज मैंने ये कबूतर पकड़ा है, काम पे गया था ना, वहाँ आके गिरा था पानी पे। ये आज तो मैंने ये बीमार कबूतर लग रहा पकड़ा है है। नहीं भाई, जी बीमार लग रहा है। नहीं यार, उड़ा हुआ है ना अच्छा, सारा दिन। ये देखे, मैंने इसके पंख भी काट दिए। चलो आओ ये अभी। पानी तो डालो कबूतरों को। जी हाँ, डाल रहा हूँ आप अभी। 2 दिन से वीडियो भी नहीं बना रहे थे। हाँ यार, काम में मसरूफ था। अच्छा, जी हाँ। सही। भूखे हैं सारे कबूतर तुम्हारे। हाँ यार, बस क्या करें, काम से अभी अभी आया हूँ ना। अच्छा, पहले दाना डाल देना कबूतरों को। यार दाना भी ख़त्म हो गया है। आज कबूतर को रोटी देनी है। तो खिलाओ, डालो रोटी भी। जी हाँ, अभी डाल रहे हैं। आओ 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 आओ। कितने भूखे। टाइम भी तो हो गया है। ये सही बात है। आओ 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 आओ। अंडे तो नहीं करवाए कबूतरों को आपने। यार करें ना, ये पता नहीं क्या हो गया है कबूतरों को। यार दाना भी ख़त्म हो गया है, कल दाना भी लेने चले। चलोगे ना? इंशाल्लाह चलेंगे। यार सुबह को चलेंगे इंशाल्लाह। चलो 1 मिनट आओ, मैं दिखाता हूँ खुदा। ये देखिए भाई, मैंने घोंसला कबूतरों के लिए बनाया है। अच्छा, आप देख सकते इसमें अंडे देंगे। हैं। जी हाँ, बिल्कुल। सही एक ये, एक ये, एक ये। और नीचे आइए, नीचे भी दिखाइए। सही सही। ये देखिए। ये किसने रखे हैं? नीम ये के यार पत्ते। ये मैंने रखे। अच्छा, हाँ, इसके घोंसला बनाया हुआ है। जी जी बिल्कुल। सही सही। यहाँ इसमें पे देंगे अंडे ना देंगे। अंडे। अच्छा, सही। बच्चे कितने दिनों में देते हैं? तकरीबन 20 दिन में। 20 दिन में। जी हाँ, 20 सही। 21 दिन हो जाते हैं। अच्छा, सही। कितने दिनों में अंडे दे देंगे कबूतर? यार पता नहीं चल रहा है, ये देख देंगे भी है नहीं। आओ दिखाते हैं जोड़ी जोड़ी। ये भी अंडे देने वाली है। कौन सी? और ये जो पहले पहले ली थी, अच्छा, ये ये। जोड़ी भी अंडे देने वाली है। और ये वाली भी। अच्छा, जी हाँ, 1-2 दिन में दे देंगी। 1-2 दिन में। जी हाँ, सही। सारे दे देंगे अंडे। सारे अंडे दे देंगे जी जी, और बच्चे भी देंगे। इंशाल्लाह बच्चे भी देंगे। सही। अगर अंडे देंगे तो बच्चे भी तो देंगे ना। ये बात है। ऐसे कितने कैसे? दिनों में अंडे देते हैं और बच्चे करते हैं? बच्चे तो 20 दिन में निकल आते हैं। 20 दिन में। जी हाँ, अंडे बड़े कितने दिनों में हो जाते हैं? 1.5 महीना। अच्छा, सही। जी हाँ। ये तो अभी जा रहे हैं तुम्हारे कबूतर। लगता है इन्हें भूख नहीं है। खाना खाया है इन्होंने, अब जा रहे हैं अपने घर में। लगता है ये पहले अंडे देंगे। नहीं नहीं, ये हैं? देंगी। नहीं देंगे ये? ये नहीं देंगी, पहले ये देंगी। ये वाली? जी हाँ, ये जोड़ी देंगी। इसको तो इसके बाद पर भी आ गए हैं। हाँ, पर भी बड़े हो गए हैं। ये उड़ ना जाए तुम्हारा कबूतर। ऐसे कैसे जाएंगे, अभी तो अंडे ही नहीं दिए। मुझे यही लग रहा है, बार बार ये कबूतर उड़ रहा है तुम्हारा। और ये तो भूख थी ना, इसीलिए अच्छा, फड़फड़ा रही सही थी। भूख की वजह से। सही। ये कहाँ पे अंडे देंगे, दिखाओ हमें। चलो आओ दिखाओ। चलो। आओ आओ, इसमें देंगी। ये तो ऊपर वाला खाना है। हाँ, तो इसमें देंगी ना अंडे। सही, ऊपर वाले खाने में देंगे। सही, ये बना हुआ है घोंसला। हाँ, इसमें देंगी। सही। और दूसरे? दूसरे नीचे देंगे सारे। सही, ये खाने बने हुए हैं। सही। ये क्या कर रही है दूसरे के घर में। चल, माशाल्लाह, सही। मुझे लगता है ये भी तैयार हो रही है अंडे के लिए। ये भी हम्म, सही है, अच्छी बात है। ये मादी है और ये नर है इसका। अच्छा, ये वाला। सही। इसकी आँख दिखाऊं? दिखाओ। आँख देख, और इधर से देख। अरे ये काक दूसरी है, काक दूसरी। ये नर है माशाल्लाह, इसका। माशाल्लाह।
कैसी लगी जोड़ी? माशाल्लाह ये भाई, ये आपके कबूतर 2 अंडे दे देंगे। इंशाल्लाह ज़रूर देंगे। अब क्या कहना चाहते हो देखने वालों को? बस यही कहना चाहता हूँ, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और कमेंट में लाजमी बताएं। आज की वीडियो दोस्तों यहीं पे ख़त्म हो रही है। इंशाल्लाह कल मिलते हैं न्यू व्लॉग में।